भागवत नंबर है 219 219 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة یہ ہے احکامات کا سلسلہ یہاں سے احکامات کا سلسلہ کافی اس سے شروع ہوا ہے اور چل رہا ہے اور کچھ سوالات ہیں مختلف اوقات میں مختلف لوگوں نے کچھ سوالات کیے ایک سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا شراب کے متعلق اور جوئے کے متعلق شراب اور جوا یہ بہت پہلے سے یہ چیزیں ہیں زمانے جاہلیت میں بھی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں بلکہ سود شراب اور جوا یہ عرب کی سرزمین پر بھی بہت زیادہ عروج میں تھی یہ چیزیں بہت زیادہ لوگ اس میں مبتلا تھے لیکن ہر دور میں ہر زمانے میں اور ہر ماحول میں ہر قوم میں کچھ لوگ سلیم الفطرت ہوتے ہیں ہر جگہ تو بالکل فطرت کے مطابق زندگی گزارتے ہیں ہوتے ہیں تو عرب میں کچھ لوگ ایسے تھے اس دور میں جبکہ شراب ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی تھی بچہ پیدا ہوتا تھا اس کو شراب کا قطرہ ٹپکاتے تھے یعنی اتنی شراب عام تھی اور زندگی کا حصہ بن گیا تھا وہ سب ہر چیز میں شراب دعوت میں شراب گھروں میں شراب پڑے ہوئے بناتے تھے خود لیکن کچھ لوگ تھے سلیم الفطرت کسی نے سوال کیا ہوگا کہ شراب کے متعلق کہ یہ اس کا حکم کیا ہے اور جوئے کے متعلق بھی سوال ہوا جوا تو یہ تقریباً سب سے پہلا مرحلہ ہے سورہ نحل کے اندر پارہ نمبر 14 وہاں بھی شراب کے متعلق ذکر ہے لیکن بطور نعمت تو نہیں کہہ سکتے لیکن بطور ایک مطلب یہ ہے کہ لوگ انگور سے وہ بناتے تھے اس کو پھل کے طور پر سے یہ ہے سورہ نحل پارہ 14 آیت نمبر 67 اس مسئلے کو تھوڑا سا سمجھیں اس لیے کہ بڑا اہم مسئلہ ہے سرکٹ میرے خیال میں حوالہ نوٹ کر لیں میں پڑھتا ہوں پھر آپ بعد میں دیکھ لیں پارہ نمبر 14 یہ ناصر صاحب جب سے حج پہ گئے انہوں نے لکھنا چھوڑ دیے کاپی کہاں ہے آج کے بعد آدمی بدلتے آپ اور سست ہو گئے کافی اپنی لایا کرے کل سے بس نوٹ کرے 12 نمبر 14 سورہ نحل آیت نمبر 67 ومن ثمرات النخیل والاعناب اور کھجوروں اور انگور کے پھلوں میں سے کھجوروں اور انگور کے پھلوں میں سے تتخذونا تم بناتے ہو اس سے سکرن نشا ورفقا حسنا اور رزق حسن بھی ہے تو بطور نعمت اللہ نے ان پھلوں کا ذکر کیا لیکن یہاں شراب کا ذکر ہوا سکرن اسی سے بنتا ہے نا زیادہ تر انگور اور کھجور سے بناتے ہیں تو مطلب چونکہ ممانعت نہیں آئی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کا ذکر کیا دیکھو ہم نے یہ پھل دیا ہم کھجوریں ہیں یہ ہے اس سے تم یہ بھی بناتے ہو یہ بھی بناتے ہو سمجھ رہے ہیں یہ کام تم کرتے ہو اس سے
तो ये कोई उसकी वो नहीं है शराब की, लेकिन एक बतौर नियामत अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि देखो खजूर अंगूर अल्लाह ताला की नियामतें हैं तुम्हारे लिए, तुम उससे ये भी बनाते हो ये भी बनाते हो। ये एक मरहला है, ये बिल्कुल इब्तदाई मरहला है। अब ये उसको कहते हैं पहला मरहला, फिर चार मरहले बनते हैं। ये दूसरा मरहला है, सलीमुल फितरत लोगों ने किसी वक्त सवाल उठाया कि ये शराब और जुए का क्या हुक्म है, तो अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि यस अरूना का अनिल खम्र वल मैसिर, लोग आपसे सवाल करते हैं शराब और जुए के मुताल्लिक, कुल आप कह दीजिए फीहिमा इस्मुन कबीर, उसमें दोनों में बड़ा गुना है, नहीं फीहिमा इस्मुन कबीर बड़ा गुना है, वह मनाफे और इन्नासी कुछ वक्ती फायदे भी हैं कुछ फायदे भी हैं, मतलब लोग इस्तेमाल करते हैं बतौर मतलब फायदे के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं, बाल लोग इसको इस्तेमाल करते थे, अब तो सिर्फ बतौर नशा इस्तेमाल होता है ना, जमाने जाहिलियत में मुख्तलिफ तरीकों से इसको इस्तेमाल करते थे, इसलिए अगर एतदाल में होता बहुत ज्यादा नशा पैदा ना हो ताकत के लिए इस्तेमाल करते थे इसको, कई बीमारियों में इस्तेमाल होता था, ये चीजें थी उसमें। तो फरमाया कि गुना बड़ा है वो मनाफे वलिन्नास, लेकिन एक पहलू को देखे तो कुछ फायदे भी नजर आते हैं, फायदे भी हैं, लेकिन वो इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़्हुमा, उन दोनों का गुना उनके फायदे से बड़ा है। ये दूसरा मरहला है। अब ये जब मरहला आया तो सलीमुल फितरत जो लोग थे ना, कुछ लोगों ने सवाल उठाया, अब जो बाकी लोग थे उन्होंने कहा कि भाई जो इस कुछ गिनती के लोग ऐसे थे जो इस्तेमाल ही नहीं करते थे पहले से कभी, तो अब वो जो लोग सलीमुल फितरत थे इस्तेमाल करते थे उनके दिमाग को एक धक्का लगा, उन्होंने कहा भाई जब फायदा नहीं और नुकसान ज्यादा हम क्यों इस्तेमाल करें, इसमें गुनाह है नुकसान है हम क्यों इस्तेमाल करें, एक तबके ने छोड़ दिया। अब सिलसिला चलता रहा फिर भी हुरमत मुकम्मल नहीं आई। उसके बाद तीसरा मरहला सूरह निसा पारा 5 सूरह निसा आयत नंबर है 43 आयत नंबर 43 नोट कर ले, ये हमारे बहुत सारे हजरात लिखते भी नहीं है। 5 मेरे ख्याल में तर्जुमे वाला कुरान दोबारा सोचने पे गौर करना है लेने पे, कुछ खास खास चीजें तो नोट होनी चाहिए ना, और जब से तर्जमा हाथों में लिया है ना सब सुनते रहते हैं सिर्फ, ये बड़ा अहम वो है उन्वान है। 43 सूरह निसा की आयत नंबर 43 पांचवें पारे का चौथा रुकू शुरू हो रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालो ला तक़रबुस्सलाता, तुम करीब न जाओ नमाज के, वह अंतुम सुकारा इस हाल में कि तुम नशे में हो, इस हाल में कि तुम नशे में हो, हत्ता तालमो मा तकूलूना, यहां तक के तुम जान लो जो कुछ तुम कह रहे हो, जो तुम कुछ कहना चाहते हो कुछ कह रहे हो तुम्हें पता हो कि हम क्या कह रहे हैं, ये दूसरा मरहल है। ये मदीना मनौरा में हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ का निकाह था रजी अल्लाह अन्हु। अब वो शादी के मौके पे उनकी आदत थी कि वो जैसे हमारे यहां चाय होती है बोतल लिए वो खाने के बाद शराब पिलाते थे, हुरमत भी नहीं आई थी अभी, वो मनाहत नहीं आई थी शरण, तो लोग जो एक मखसूस तबका शरीक था मगरिब की नमाज का वक्त हुआ, फितरत का दौर था ना जल्दी खाना खाते थे, देहाती दौर भी था दूर दूर थी, मदीना मनौरा से काफी दूर रहते थे,
तो मगरिब की नमाज का टाइम हो गया, अब उन्होंने खाना भी खाया है और शराब की भी वो मजलिस हुई थी। अब ताजा ताजा जैसे नमाज के लिए आगे बढ़े, नमाज शुरू की, तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला को उन्होंने आगे किया नमाज के लिए। तो उन्होंने जब किराअत शुरू की तो कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ा, तो कुल या अय्युहल काफिरून ला आबुदु के बजाय उनकी जुबान से निकला आबुदु मा ताबुदून। होता है फितरी वो चीज है, इंसान को एक वक्ती वो तो होता है ना असर। अब वो कुरान करीम ने अल्लाह ताला ने एक वक्ती ममानात फरमा दिया, या अय्युहल लज़के, जब तुम नमाज के करीब जाओ उस वक्त नशे वाले काम मत करो। अब ममानात आ गई लेकिन एक मखसूस वक्त के लिए कि मस्जिद और नमाज में जब जाओ तो शराब मत इस्तेमाल करो। अब ये एक और जहन को धक्का लग गया, लोगों ने कहा जब अच्छी चीज नहीं है और जब नमाज में मना है तो फिर आम औकात में कम। ये देखें लोगों के जहन मुख्तलिफ होते हैं। अब तकरीबन एक और तबके ने छोड़ दिए, ये तीसरा मरहला है। अब चौथा मरहला तीसरा सूरह नहल आयत नंबर 67, दूसरा ये बकरा वाला हो गया। सूरह माईदे निकाले, पारा 7 का बिल्कुल शुरू पहला सफा, पारा नंबर 7, सूरह माईदा पारा नंबर 7 बिल्कुल शुरू आयत नंबर 90 90 इसको सूलन 90 कहते, 91 तो अगली आयत है ना। अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ियल्लाहु अन्हु, ये देखिए ये क्या हुआ वाकया, बड़ा लंबा चौड़ा वाकया लिखा है। एक मजलिस लगी हुई थी, हजरत हमजा भी थे, बाकी हजरात भी थे, तो मजलिस लगी, उस वक्त गाने की भी हुरमत नहीं आई थी। ये बिल्कुल इस्लाम का इब्तदाई दौर है, शराब की हुरमत से 3 हिजरी में आई। शराब की हुरमत कब आई है? 3 हिजरी। तो देखे मक्की दौर तो दावत का दौर है, वहां तो इस्लामी अहकामात ही नहीं आए थे। असल इस्लामी मुआशरे की बुनियाद पड़ी है मदीना मनौरा से, और वो भी इब्तदाई मरहले में, तो एक साल में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगे रहे मस्जिद बनाना, मुआफात का रिश्ता है, मीसाक मदीना है, इन कामों में लगे रहे। अहकामात का सिलसिला काफी बाद में शुरू हुआ, किबले का हुक्म आया, तहवील किबले हुआ, शराब है, बाकी चीजें हैं, तो 3 हिजरी में इसका हुक्म आया, मनात का आखिरी हुक्म, सबसे आखिरी हुक्म 3 हिजरी में आया। एक मजलिस लगी हुई थी, एक औरत ने गाना गाया होगा, लोग बैठे हुए थे, हजरत हमजा भी थे, शराब के नशे में धुत थे सारे, शराब बहुत बड़ी मजलिस थी हुई। अब वो उसने कोई अपने अशार में इशारे दिए उसकी तरफ, कुछ सामने उमटी कि जो उसको काटे, कुछ इस किस्म के अशार पड़े। हजरत हमजे के बड़े बहादुर और लीडर समझे जाते थे, उन्होंने जाके ऊंट के पैर वगैरह काट दिए, कुछ पता नहीं क्या किया। वो हजरत अली की ऊंटनियां थी सारी। हजरत अली जब आए देखा कि भाई ये किसने किया, कहने लगे तो हमजा ने किया, आपके चचा ने। अब वो हजरत हमजे तो बड़े जलाली मिजाज थे, वो कुछ और तो नहीं किए, सीधे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए कि या रसूल अल्लाह को ये हजरत हमजा ने मेरे ऊंटों के साथ ये काम किए। अब वो एक उसमें थे। अब बहरहाल उसके बाद अल्लाह ताला ने यह हुक्म नाज़िल फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, इन्नमा पुख्तबात अल-खमरु शराब वल-मैसिरु जुआ वल-अनसाबु बुत वल-अज़लामु लाठी के नेज़े, या जो भी लाठी वगैरह से मुताल्लिक जितनी चीजें हैं ये सब, रिज्सुन,
ये सब गन है, रिचसुन गन है, गन मिन अमल शैतान, नंबर दो ये शैतान के काम है सारे। फजतनिबू, नंबर तीन इससे बचो। इज्तिनाब का लफ्ज मतलब बिल्कुल दूर रहो, उससे इज्तिनाब करो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। तीन, नंबर चार, इन्नमा पुख्ता बात है, युरीदु शैतान, शैतान चाहता है, अय्यूखिअ बैनकुमुल अदावत वल्बग़्दा, ये के डाले तुम्हारे दरमियान दुश्मनी और बुग़्ज़, फिल खमरी शराब की वजह से और जुए की वजह से। नंबर पांच, वयसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह व अन सलाह, शैतान चाहता है कि तुम्हें अल्लाह की याद से और नमाज से रोके। फहल अंतुम मुंतवून, क्या बस तुम बाज आते हो? कितना अजीब लहजा इस्तेमाल किया कुरान ने। फहल अंतुम मुंतवून, क्या तुम बाज आते हो? कितने देखे, पांच चीजें हैं, रिच सुन एक गंध है, नंबर दो मिन अमली शैतानी शैतान के काम है, नंबर तीन फजतनिबू बचो, लअल्लकुम तुफ्लिहून ताकि तुम कामयाब हो जाओ, शैतान चाहता है कि तुम में बोझ और दुश्मनी पैदा करे और तुम्हें अल्लाह की याद और नमाज से रोके। ये ममानात, ये हुक्म जब आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनादी कराई, आवाज लगाई मदीना मनोरम में कि भाई आज के बाद शराब मनाए। एक सहाबी निकले आवाज लगा रहे थे तो हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक मजलिस में था और साकी था, साकी साकी शराब पिलाने वाला, मैं मजलिस में जैसे वो चाय देते ना तो मैं ऐसे शराब दे रहा था लोगों को, तो कहते जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनादी की आवाज लोगों के कानों में पड़ी तो कहते हैं हजरत अनस फरमाते कि प्याला मेरे हाथ में था, मैं यूं दे रहा था, मैं आगे नहीं बढ़ा और जिसने शराब का प्याला मुंह से लगाया था तो उसका प्याला आगे नहीं बढ़ा, वहीं रुक गया, सब सिलसिला ऐसा मुनक़ति हो गया। और कहते हैं कि शराब मदीना मनौरा के गलियों में ऐसे बह रही थी जैसे कि मूसलाधार बारिश हुई है, लोग अपने सब कुछ लाके बाहर फेंक दिए, सारा तोड़ दिए। ये जरा, और इतनी शराब क्योंकि इसको मरहलावार क्यों थे कुरान ने, देखिए हमारे माहौल में उनके माहौल में फर्क, वो एक माहौल से आए थे और हम हैं मुसलमान। हमारे यहां लोग कहते हैं यार वो चलो कर लेंगे आस्ते आस्ते हो जाएगा, मैं ये नहीं कि मैं कभी ये नहीं कि जज्बाती फैसला करो किसी चीज में, लेकिन जज्बाती नहीं, लेकिन बहरहाल हम हैं पहले से मुसलमान, हम में तब्दीली। शराब के हवाले बात नहीं कर रहा हूं, शराब के अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान पीते ही नहीं है, वो तो जो मुसलमान पीते हैं वो बेचारे तो कुरान क्या पढ़ेंगे। वैसे एक आम बात कर रहा हूं, किसी भी मसले में तब्दीली हम में नहीं आती, करेंगे आस्ते आस्ते हो जाएगा यार, कर लेंगे यार ये, तो असल में इनको क्यों मरहलावार किया? इसमें एक तो बहुत बड़ा सबक ये भी है कि मरहलावार जो काम होता है ना बिल्कुल उसकी इतनी वो, एक तो साहब कराम का तदरीजन ऐसे वहम बनाया और उसमें पायदारी होती है जो आदमी इस तरीके से, तो इसके बड़े बरकात होते हैं। वैसे मेरी एक आदत है, मैं अभी हमारे एक साहब हज से आए माशाल्लाह, उन्होंने दाढ़ी रखी, तो मैं कभी अपनी तरफ से खुद किसी को नहीं कहता हूं दाढ़ी रखो, मौका आता है उसकी लेकिन कहता नहीं हूं, लेकिन जब रख लेते फिर मैं एक बात दो बातें जरूर कहता हूं, मैं कहता हूं देखो आपने खुद रखी है ना, अब एक तो ये है कि एक तो शरीर दाढ़ी रखो, एक मुट्ठी कम अज कम होनी चाहिए, और दूसरी बात यह है अब इस्तेकामत के साथ उस पर डटे रहो। इसी तरीके से ये जो अहकाम है ना इस्लामी अहकाम, इसमें इंसान को तब्दीली सोच समझ कर बिल्कुल लानी चाहिए। सोच समझने का ये मतलब नहीं कि करे नहीं, लेकिन तब्दीली हम में आनी चाहिए, अमलन तब्दीली।
लेकिन हमारे माहौल में और उनके माहौल में फर्क है। ये हमारे लिए इस तरीके से बुनियाद एक एतबार से ये है कि इस किस्म की कोई खराबी हो जो बिल्कुल मुआशरे का हिस्सा बन चुकी है और उससे छूटना, तो उसको मरहलावार मंसूबे के साथ तरीके से तोड़े उसको। लेकिन उसके लिए ये भी मंसूबे इसको नहीं कहते कि मैं हो जाएगा, ये नहीं। इंसान फिक्रमंद हो, इंसान के अंदर जज्बा हो कि मुझे इस बुराई से हटना है, ये जज्बा होना चाहिए। तो ये है शराब की हुरमत का मसला। एक और सवाल हुआ, वैस अलूना कमाजा फकून, सवाल करते हैं आपसे क्या कुछ खर्च करे हो। ये सवाल पहले भी एक सवाल हुआ वैस अलूना कमाजा फकून, तो अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया, कुल मा अनफक्तुम मिन खैरिन, जो भी तुम खर्च करो खैर में से वो तुम्हारी मर्जी है, मसरफ बता दिया। यहां सवाल है कि मकदार के मुतालिक, कि मतलब क्या चीज हम अल्लाह की राह में दे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुल अल अफवा, आप कह दीजिए अल अफवा, जो भी चीज तुम्हारी जरूरत से जायद है। तो दो शक्ल है, एक तो ये है कि अपनी महबूब चीज हम अल्लाह की राह में दे, लेकिन आम तौर पर इंसान अपनी जरूरत के लिए चीज रखता है, इंसान की जरूरत पूरी हो जाती है, बाकी वैसे मिसाल के तौर पर जायद घर में रखिए नहीं है, किसी और को दे दो उसकी जरूरत पूरी हो जाए, आपके लिए सबका है आपकी तरफ से, उसकी जरूरत भी पूरी हो गई, ये इससे मुताल्लिक है। तो कहते ना घरों में कभी कोई चीज हमारे काम की नहीं होती, जरूरत नहीं है घर में, अब किसी गरीब को दे दो उसकी जरूरत भी उससे पूरी हो गई। कुलिल अफवा, अल अफवा के माने जो तुम्हारी जरूरत से जायद है। कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति, इसी तरीके से अल्लाह ताला बयान करते हैं तुम्हारे लिए अपने अहकामात। अल आयात अहकामात, आयतें, लअल्लकुम ततफक्करून फिद दुनिया वल आखिरा, ताकि तुम सोचो दुनिया और आखिरत के बारे में, अपनी दुनिया के बारे में, आखिरत के बारे में सोचो। वयसअलूनक अनिल यतामा, एक और सवाल हुआ यतीमों के मुतालिक, जमाने जाहिलियत में यतीम के साथ भी बड़ा बुरा सुलूक होता था, खुसूसन बच्ची के साथ तो बहुत ही बुरा सुलूक होता था। ये उन्होंने कुछ अपने उसूल बनाए थे माल को लेने के लिए, कि जो मैदानी जंग में हिस्सा न ले सके तो उसको हिस्सा मीरास वगैरह इन चीजों में नहीं मिलना चाहिए। ये इस तरीके से महरूम कर रहा है, जाहिर बात है औरत को भी हिस्सा नहीं मिलता था, छोटे बच्चों को भी हिस्सा नहीं मिलता था, नाबालिग, और माल हड़प कर जाते थे, तो बिल्कुल यतीम का कोई ऐसा ख्याल नहीं रखते थे। लेकिन इस्लाम ने जिन मसाइल को बड़ी अहमियत के साथ बयान किया, कुरान करीम में बार बार यतीम का मसला है और मुख्तलिफ अंदाज में उसको जिक्र किया है, तो उसी तरीके से यहां पर भी यतीम का मसला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आना व काफिरुल यतीम कहातैन, मैं और यतीम जन्नत में ऐसे होंगे, जन्नत में हम ऐसे रहेंगे। तो ये है वयस अलूनका अनिल यतामा, यतीमों के मुतालिक पूछा। यहां जो सवाल हो रहा है असल में मुख्तलिफ जगहों में मुख्तलिफ अंदाज में, शुरू में जब यतीम के मुतालिक अल्लाह ताला ने हुक्म नाजिल फरमाए तो एक हुक्म यह था कि अगर आपके पास यतीम है घर में, तो उनका जो मिसाल के तौर पर खर्चा वगैरह है, खाना वगैरह है, जो भी है, वो अलग से बनाया जाए, खाना वगैरह अलग, उसका सालन अलग, उसका खर्च बिल्कुल अलग थलग। अब जाहिर बात है वो मुश्किल होता था, एक छोटे बच्चे के लिए कितना खाएगा, उसको अलग रखते थे, उसका खर्चा अलग, उसका सालन अलग से बनता था सब कुछ। ये सिर्फ अल्लाह ताला ने अहमियत बतलाने के लिए किया, ताकि इनको एहसास हो जाए। जब कुछ लोगों में एहसास पैदा हो गया कि अल्लाह ताला जब इतनी सख्ती फरमा रहे, तो इसका मतलब ये मसला बड़ा अहम है। बाज मसाइल ऐसे अंदाज में आए ना एहसास दिलाने के लिए। तो अब जब उन्होंने समझ लिया कि भाई ये मसला जो है बड़ा अहम है, फिर कुछ लोगों ने सवाल किया
कि या रसूल अल्लाह ये तो बड़ा मुश्किल है, अलग से एक बच्चे के लिए खाना बनाया जाए और अलग से उसके लिए इंतजाम किए जाए, बड़ा मुश्किल होता है। अब अल्लाह ताला ने एहसास जब पैदा हो गया ना, अब अल्लाह ताला ने हुक्म नाज़िल फरमाया कि उनका खर्चा अलग करके अपने खर्चे में मिला दो साथ, और जो है वो खाना एक साथ बना करके उनको खिला दिया करो, कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ी बहुत कमी बेशी हो गई तो इससे फर्क नहीं पड़ता। बल्कि यहां तक कह दिया कि अगर मिसाल के तौर पर ऐसा है कि एक जो यतीम की कफालत करने वाला है वो गरीब है, और यतीम की जो विरासत है, माल है, वो ज्यादा है, अब यतीम तो उसी के माल में अब उसकी कफालत भी कर रहे हैं और उसका इंतजाम वगैरह, तो फरमाया अगर उसके माल में से बनाए और खुद भी साथ खा ले कोई हर्ज नहीं। लेकिन एक ऐसा जुमला कुरान करीम ने इस्तेमाल फरमाया कि कई मसले उससे हल हो गए, फरमाया वल्लाहु यालमुल मुफ्सिद मिनल मुस्लिह, अल्लाह ताला तुम्हारी नियतों को देखते हैं और नियत के साथ अल्लाह तुम्हारे साथ मामला फरमाएंगे, नियत को देखते हैं। अब मुफ्सिद कौन है, मुस्लिह, किसकी नियत अंदर खराब है, खोट है, और किसकी नियत अच्छी है, ये अल्लाह को मालूम है। एक आदमी यतीम का माल लगा रहे, खर्च कर रहे, लेकिन नियत उसकी अच्छी है, पता लग जाता है ना। सबसे बड़ी चीज नियत होती है, ये उसका जिक्र किया। वयस अरुण का अनिल यतामा, और आपसे सवाल करते हैं यतीमों के मुताल्लिक, यतामा यतीम की जमा है। कुल कह दीजिए इस्लाहुल्लहुम खैर, उनकी इस्लाह करना, खैरख्वाही, हमदर्दी, इस्लाह, वो बहुत बेहतर काम है, बहुत अच्छा काम है। वइन तुखालितूहुम फइख्वानुकुम, और अगर तुम उनको अपने साथ मिलाओ बस वो तुम्हारे भाई है, अपने साथ मिला लो खर्चे में, पकाने में, सारी चीजों में, कोई हर्ज नहीं। लेकिन वल्लाहु यालमुल मुफ्सिद मिनल मुस्लिह, अल्लाह ताला जानते हैं मुफ्सिद और मुस्लिह को, किसकी नियत खराब है, कौन मुफ्सिद है, कौन मुस्लिह है, सब अल्लाह जानते हैं। वलौ शा अल्लाहु लअअनतकुम, और अगर अल्लाह ताला चाहता अलबत्ता तुम्हें मुशक्कत में डाल देता, तकलीफ में, मुशक्कत के नहीं, कोई सूरत नहीं है, अलग से बनाओ, दो उनको अलग से पका कर दो, कर सकते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हारी मुशक्कत खत्म कर दी। इन अल्लाह अजीजुन हकीम, बेशक अल्लाह ताला गालिब है, हिकमत वाले हैं। ये एक और मसला, उसकी ममानात, मुशरिक औरतों से या मुशरिक मर्दों से निकाह की ममानात, ये भी सन 3 हिजरी में हुक्म आया शराब के साथ, कि अब आइंदे के लिए मुशरिक मर्दों से मुसलमान औरतों के लिए या मुशरिक औरतों के साथ मुसलमान मर्दों के लिए निकाह जायज नहीं है, इसकी ममानात। ये एक मुस्तकिल मसला है, वरना सन 3 हिजरी तक, चूंकि शुरू में तो ये सिलसिला था जब इस्लामी अहकाम नहीं आए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहिबजादियां अबू लहब के बेटों के पास थी, फिर उसके बाद एक अबुल आस के पास थी, तो ये एक शुरू में ये चीज है, लेकिन जब अल्लाह सन 3 हिजरी में हुक्म आया अब ममानात आ गई। वला तन्किहुल मुशरिकाती, और तुम निकाह न करो मुशरिक औरतों से, मर्दों को हुक्म हो रहा है। वला तन्किहु, देखे अल्फाज पर जरा गौर करें, मैं आपको दिखाता हूं, वला तन्किहु और निकाह न करो अल मुशरिकाती, मुशरिक औरतों से, मर्दों को, हत्ता युमिन्ना, यहां तक कि वो ईमान ले आए, वला अमतुम मुमिनतुम, और अलबत्ता मोमिन लोंडी खैरुन बेहतर है, मिन मुशरिकतिन मुशरिक औरत से, वलौ अअजबतकुम, अगरचि वो मुशरिक औरत आप
अकल की वजह से, माल की वजह से, खूबसूरती की वजह से, किसी भी वजह से तुम्हें ताज्जुब में डाले, तुम्हें अच्छी लगे, आजबतकुम तुम्हें अच्छी लगे, लेकिन उसके मुकाबले में वो लोंडी भी है ना वो भी बेहतर है। वजह बताता हूं, तर्जमा पहले सुन ले, आगे देखें। वला तुम के हुका लग जा रहा है, अब चूंकि मुसलमान औरतों का मसला आ रहा है ना, तो वला तुम के हु, वला तन के हु, वला तुम के हु, देख रहे एक मुजर्रब बाब है, नकहायन का हो, नकहायन के हो, नकहायन के हो, और या वला तुम के हो बाब एक हाल है, और न निकाह करके दो, इसका मतलब यह है, इससे यह पता लगता है कि औरतों का इस्लाम में इस्लामी नुक्ते निगाह से यह है ना, ये औरतों का मसला ये अपने बड़ों के जिम्मे होता है, बड़ों की जिम्मेदारी होती है, और अखलाकी और वैसे इस्लामी नुक्ते निगाह से हर हवाले से शरीफ खानदानों में देखें बड़े रिश्ते करते हैं और अपने बड़ों पर छोड़ते हैं, जो हमारे लिए बड़ा बड़े फैसला करे, जो भी है लड़कों में भी ये होता है, लेकिन बहरहाल औरतों का मसला हसास होता है, ये नहीं कि भी फलां पसंद आ गया, फलां एक दूसरे को पसंद कर लिया हम शादी करते हैं, बल्कि ये बड़े खानदानी मसाइल होते हैं। वला तुम के ऊ के लफ्ज से बहुत बड़ा इशारा मिलता है, वला तुम के ऊ और निकाह करके न दो, वला तुम के ऊ निकाह न कराओ, अल मुशरिकीना मुशरिक मर्दों से, हत्ता युमनु यहां तक कि वो ईमान ले आए, जब तक मोमिन न हो नहीं, वला अब्दु मुमिनुन खैरुन मिन मुशरिकिन, और अलबत्ता मोमिन गुलाम बेहतर है मुशरिक मर्द से, वलो अअजबकुम अगरचे वो मुशरिक मर्द तुम्हें अच्छा लगे किसी भी वजह से, ये नहीं कि गुलाम के साथ करो, मुआशरे में गुलाम के साथ निकाह करने को बड़ा ऐब समझा जाता था, लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे कि ईमान सबसे बड़ी बुनियाद है, आप गुलाम नहीं आजाद के साथ करो, लेकिन बिलफर अगर एक तरफ मुशरिक हो और एक तरफ गुलाम हो तो गुलाम क्योंकि ईमान है उसको तरजीह दे, लेकिन मुशरिक के साथ निकाह की मुमानात खत्म। इससे लोग ये नतीजा भी आ सकते हैं कि इस्लाम में लॉन्डी की लड़ने की इजाजत है, ये जो लोग करते हैं वो कौन लोग करते हैं बेचारे, उनको तो पता ही नहीं है, बेचारे हैं बेचारे, पता ही नहीं उनको, उन्होंने तारीख पढ़ी ही नहीं, इस्लाम ने तो रिवाज नहीं दिया गुलामों को लोंडियों को, ये तो पहले से एक सिलसिला चला आ रहा था, इस्लाम ने उसको कंट्रोल किया, इस्लाम ने उसको रोका, इस्लाम ने औरतों के या मिसाल के तौर पर गुलाम और लोंडियों के छुड़ाने पे और उनकी आजादी पर फजाइल बयान किए कि उनको आजाद करो, इस्लाम ने कहा इसकी हौसला अफजाई किए, ये तो ये लोग किया करते थे सारे लोग, ये लोग कहते हैं उनको बोलो कहते गैर की आंखों का तिनका तुझको आता है नजर, देख जरा गाफिल अपनी आंख का शातिर भी, ये लोग कहते हैं ना वो मुआशरे में हम जानते हो किस किस्म के लोग, बेचारों को इस्तिंजा का तरीका नहीं आता, इस्लाम के अब्जद से ना वाकिफ होते हैं, बैठ के इस्लाम के बारे में बोलते रहते हैं, जो भी इस किस्म के लोग होते हैं आप मुझसे बेहतर जानते हैं उनको, न अल्लाह का पता न रसूल का पता, बैठ के बस जी इस्लाम ने तो लोंडियों की हफ्स वो की है और इस्लाम ने तो ये किया है, ये सारे टीवी पे जो आते हैं ये तमाशे, ये तो इस्लामी हुकूमत आ गया इनको बिठा करके इन पे चिड़ियाघर में बंद करके इन पे टिकट लगाना चाहिए, बड़ा पैसा मिलेगा, ये सारे तमाशे हैं, दीन का मजाक उड़ाते हैं, हम इनको जानते हैं किस किस्म के लोग हैं, इस्लाम के बारे में असल में पता है नहीं, आप इस्लामी तारीख को पढ़ें, आप कुरान करीम का मुताला करें कि कुरान करीम में कफारे का मसला आ रहा है, फिदिये का मसला आ रहा है, कसम का कफारा आ रहा है, गुलाम आजाद करो, गुलाम आजाद करो, कितने गुलाम आजाद किए, और इस्लाम में आप सहाबा कराम की टीम में रह के एक बहुत बड़े उलमा की टीम वो गुलाम है, वो गुलाम थे आजाद हुए और तालीम हासिल और बड़े बड़े आलिम बन गए, बड़े बड़े मुहद्दिसीन बन गए, इस्लाम में नहीं है ये लोगों की सोच है। अच्छा जी, उल
अलाइक क्यों, वजह क्या है कि मुशरिकों से निकाह न करो, मुशरिक मर्दों से, मुशरिक औरतों से, बुनियादी वजह क्या है? अलाइक यदउन इला नार, ये लोग बुलाते हैं आग की तरफ। दोनों के लिए, न मुशरिक औरत से करे, बल्कि मुशरिक औरत का घर में आना वो ज्यादा खतरनाक है। आमतौर पर मुसलमान औरत तो बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर मुसलमान है वो तो निकाह नहीं करेगी, लेकिन मर्द जो है ना वो गड़बड़ करते हैं ज्यादा। मर्द अगर, तो औरत का आना फिर और ज्यादा खतरनाक है। क्यों? उलाइक यदउन इला नार, वो बुलाते हैं आग की तरफ। वल्लाहु यदउ इला जन्नति वल मग़फिरति बिइज़्निही, और अल्लाह ताला बुलाते हैं जन्नत और मग़फिरत की तरफ अपने हुक्म से। देखें अजीब बात हजरती, इसमें एक मसला और आ जाता बीच में। अहले किताब की औरतों से निकाह जायज है या नहीं? नहीं, इसका बताता हूं। एक मसला बीच में और उठता है इसमें, ये मुफस्सिरीन ने यहां भी जिक्र किया और असल तफसीर उसके सूरह मायदा छठे पारे में आती है। अहले किताब की औरतों से निकाह जायज है या नहीं? अहले किताब कौन? यहूद और नसारा। लेकिन हकीकत में अहले किताब वो आजकल नहीं है, अब वो अहले किताब नहीं रहे, अब वो हो गए बेदीन, अब उनका कोई दीन नहीं है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर मुबारक में कुछ यहूदी और कुछ ईसाई ऐसे थे जो किताब को सही तरीके से मानते थे, तो निकाह की इजाजत दी गई थी कि अगर अहले किताब हो और वो शराइत पाए जाए उनमें तो उनके साथ निकाह जाएगा। लेकिन हजरत उमर अपने दौरे मुबारक में मना करते थे। पता लगा क्योंकि रूम फतह हो गया, सारा यूरोप पूरा फतह हो गया, मुसलमानों का वो गलबा हो गया, अब ये औरतें होती थी, तो हजरत उमर को पता लगता था कि किसी ने जो है ना अहले किताब की औरतों से निकाह किया, मारते थे कोड़े से। कहने लगे बस मेरे नजदीक ठीक नहीं है, मत करो। क्यों? कहने लगे देखें, हमारा एक इस्लामी मुआशरा है, इस्लामी माहौल है, ये औरतें जब हमारे माहौल में आएंगी, बच्चे पैदा होंगे, बच्चों की तरबियत किसके हाथ में होती है? बाप बेचारा तो फिरता रहता कलंदर की तरह, उसको पता भी नहीं होता, सब मां के हाथ में होता है ना, बच्चों का जहन बनाना, उनकी तरबियत करना सब। तो कहने लगे ये बच्चे जब मां के हाथ में होंगे, जहन वही मिलेगा, सोच वही होगी, तरबियत वही होगी, इस्लामी मुआशरा खराब हो जाएगा, बड़ा फर्क पड़ता है। इसलिए अगर लड़का लड़की बाले हो जाए इस्लामी मुआशरे में, तो इस्लाम में यह है कि वैसे शरीफ खानदानों में तो लड़का लड़की बोलते नहीं है, उनका निकाह बड़े करा देते हैं जैसे हो, लेकिन आम तौर पर उनको इख्तियार है, और वैसे शरान अखलाकन बेहतर शक्ल है, उनसे पूछना भी चाहिए कि भाई फला जगह आपका निकाह कर रहे हैं, आप मुनासिब है या नहीं, आप अच्छा समझते हैं या नहीं। उनसे लड़की से भी लड़के से भी राय ली जाए, कोई हर नहीं है इसमें। लेकिन फिर भी बड़े बड़े हैं उनका असल वो है। लेकिन अगर लड़का लड़की बाले हो और मुनासिब जगह में रिश्ता हो वो तुम बोल, लेकिन गैर कुफ में शादी करें, गैर कुफ ये लफ्ज इस्तेमाल होते, इसको देखें ये बड़ा अहम लफ्ज है। ये मसला आजकल क्योंकि बहुत ज्यादा इसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होते गैर कुफ, और कुफ के माने बराबरी ना हो दोनों खानदानों में। गैर कुफ बराबरी ना हो, तो अगर किसी ने बालिग लड़का है लड़की है, निकाह हो गया बिलफर्ज, अगर कोई ऐसी शक्ल बन गई तो निकाह वैसे हो जाता है। लेकिन अगर गैर कुफ में शादी की, लड़का है लड़के ने या लड़की ने, नामुनासिब जगह पर, तो बड़ों को जो घर वाले जिम्मेदार हैं उनको रोकने का हक है, शरीयत ने यह दिया है। मिसाल के तौर पर अब शरीफ खानदान का लड़का है और उसने जाकर के किसी बिल्कुल ऐसे ऐसी जगह उसने जो है वो लड़की पसंद की कि जो इंतहाई दीन से बिल्कुल दूर है, तो बराबरी नहीं है ना। या मिसाल के तौर पर एक शरीफ खानदान है और एक तरफ दूसरी तरफ जो है वो, या कोई और इस किस्म से दीन के एतबार से, तो इसका बड़ा असर पड़ता है। तो ये मसला जो है ना, ये भी बड़ा अहम मसला है हजरत। मुआशरती बराबरी तो नहीं,
معاشرتی دین کے حساب سے تو نہیں نا, مطلب اس میں اصل ہوتا ہے معاشرتی. کفو کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے کہ ایک ہے دیندار گھرانے کا لڑکا ہے اور اس نے جا کر کے بالکل بے دین جگہ, کسی جگہ جو ہے وہ لڑکی پسند آ گئی, بالکل وہ بے دین ہے, دین سے بالکل آؤٹ ہے, کوئی جوڑ نہیں بنتا دونوں میں, یہ شریف خاندان کا وہ اب پتہ لگ گیا تو وہ روک سکتے ہیں اس پہ. نیت تو میری یہ ہے کہ میں اسلامی خلافت پوری دنیا میں نافذ کر دوں, لیکن یہ ہوتا نہیں, یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ نیت تو ہوتی ہے نا, نیت سے اگر مسئلے حل ہوتے ہیں نا تو بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. یہ نیت نہیں, اندر کوئی اور نیت ہے, وہ آواز, یہ جو نیت ہوتی ہے نا بڑی خطرناک نیت ہوتی ہے. سب اللہ تعالیٰ واللہ اعلم المفسد من المصلح. یہ تو خواہش کی نیت ہے, اندر دو نیتیں ہوتی ہیں. واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ, اور اللہ تعالیٰ دعوت دیتے ہیں جنت اور مغفرت کی طرف اپنے حکم سے. ویبین آیاتہ للناس, اور اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں اپنے احکامات, اپنی آیتیں لوگوں کے لیے. لعلہم یتذکرون, تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں. یہ مسئلہ ختم ہوا. ایک اور سوال ہوا حیض والی عورتوں کے متعلق. یہ اس مسئلے میں بھی زمانے جاہلیت میں بڑی لوگ افراط تفریق کا شکار تھے. یہود کیا کرتے تھے, ان کے ہاں عورتوں کو اگر مخصوص دن شروع ہو جاتے تھے, اب ہوتا ہے ہر جب مخصوص اللہ کی طرف سے ایک عذر ہے, مخصوص دن شروع ہوتے تھے, عورت کو الگ کمرے میں رکھتے تھے, نہ اس کے ہاتھ کا کھانا کھاتے تھے, نہ پانی پیتے تھے, نہ اس سے تعلق رکھتے تھے, بالکل جیسے کہ کوئی قیدی ہے, مجرم ہے, اس کو الگ کمرے میں رکھا, کھانا لے جا کے ڈال دیا اس کو, بالکل الگ تھلگ یہ کرتے تھے. اور دوسری طرف نصارہ اور مشرکین, وہ حالت مخصوص دنوں میں بھی ہم بستری کرتے تھے. تو افراد تفریح ہے نا, حالانکہ طبی اور طبی نقطۂ نگاہ سے بہت نقصان دہ ہے صحت کے لیے. اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی حکمت رکھی ہے. جس عورت کو مخصوص دن اس کے نہ ہے وہ تو بچے پیدا نہیں ہوتے. پھر دیکھے تھوڑی سی ان چیزوں پر اگر گہرائی میں انسان جائے نا, پھر اسی طریقے سے مثال کے طور پر بچہ جب 4 مہینے کا ہو جائے ماں کے پیٹ میں, اس کی غذا کیا بنتی ہے, یہی مخصوص جو خون ہوتے اس کی غذا ہوتی ہے. تو یہ اب یہ ٹھیک ہے, ایک اللہ تعالیٰ نے عذر دیا ہے, اللہ کی طرف سے عذر ہے, لیکن لوگ بڑے افراط تفریق کا شکار تھے. تو یہی سوال اٹھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں کہ ہم کیا کریں اس میں, تو اللہ نے اس کا جواب دیا. فرمایا ویسألونک عن المحیض, لوگ سوال کرتے ہیں آپ سے حیض والی عورتوں کے متعلق یا حیض کے متعلق. محیض مصدر ہے, حیض کے متعلق, ماہواری کے متعلق. قل, آپ کہہ دیجئے, ہوا اذن, وہ گندگی ہے, گندگی ہے. فاعتزل النساء فی المحیض, پس تم الگ رہو عورتوں سے حالت حیض میں. ولا تقربوهن حتى يطهرن, اور تم ان کے قریب نہ جاؤ یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. فإذا تطهرن, پس جب وہ خوب پاکی حاصل کر لے, جب وہ پاک ہو جائیں, فإذا تطهرن, خوب پاکی حاصل کر لے, مطلب یہ دن مخصوص دن ختم ہو گئے تو خوب پاکی کا مطلب یہ وہ غسل کر لے, خوب پاکی حاصل کر لیں, غسل کر لیں. فأتوهن, پس ان کے پاس آؤ, من حیث امرکم اللہ, جہاں سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے فطرت کے اصول کے مطابق. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کر, توبہ کرنے والوں, التوابین, توبہ کرنے والوں اور پاکی حاصل کرنے والوں کو بہت پسند کرتے ہیں. نساؤکم حرث لکم,
तुम्हारी औरतें तुम्हारे लिए खेत हैं, खेत के मानिंद है, खेत हैं। फ़तू हरकतुम, बस आओ अपने खेत में, हरकतुम खेतों में, खेत में। अन्ना शितुम, अन्ना बमाना कैफा, कैफा शितुम जैसे तुम चाहो। वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, और आगे भेजो अपने नफूस के लिए, आगे भेजो मतलब तुम्हारी नियत नेक सालेह औलाद हो ये तुम्हारे। वत्तकुल्लाह, और जान लो, वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह ताला से, वालमो और जान लो बेशक तुम उसी से, अन्नकुम मुलाकू अल्लाह ताला से मिलने वाले हो, मुलाकात करने वाले हो। वबश्शिरिल मुमिनीन, और खुशखबरी सुनाओ ईमान वालों को। तो देखें ये औरतों के तीन मसले हैं, तीन उज़र हैं, इनको चक्कर लगा लो थोड़ा बार, थोड़ा घुमा लो बार। अच्छा ये है, समझिए। तो एक तो है हैज, माहवारी जो हर महीने में औरत को मखसूस दिन होते हैं। एक है निफास, बच्चा पैदा होने के बाद मखसूस दिन होते हैं। और एक है इस्तिहाजा, वैसे आम दिनों में कभी खून आता है। तो ये मसाइल भी जो है ना बहुत जरूरी है, और वैसे कुछ जरूरी मसाइल तो मालूम होने चाहिए। ये जैसे इस्लाम में कहते हैं कि मतलब ये शादी से पहले ये मसाइल मुसलमान को सीखने चाहिए, ये भी जिंदगी का हिस्सा है। तो हालत हैज में इस्लाम का हुक्म क्या है, अब औरत नमाज नहीं पढ़ सकती, मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकती, कुरान करीम की तिलावत नहीं कर सकती, जुबानी भी नहीं कर सकती तिलावत, ये जो लोग कहते ना तिलावत, कुरान को हाथ भी नहीं लगा सकती, कुरान करीम की तिलावत भी नहीं कर सकती, बतौर तिलावत के कुरान नहीं पढ़ सकती। अलबत्ता कुरान करीम का वो हिस्सा जो जिक्र अजकार पर मुश्तमिल है या दुआओं पर मुश्तमिल है, वो हिस्सा बतौर दुआ के या बतौर जिक्र अजकार के पढ़ सकती है, यानी जिक्र कर सकती है औरत, अल्लाह का जिक्र करना मिसाल के तौर पर, दुरूद शरीफ पढ़ना, दुआएं वगैरह पढ़ना, ये सब चीजें कर सकती। तो कुरान करीम का वो हिस्सा जो जिक्र अजकार में आता है, या इसी तरीके से जो मिसाल के तौर पर दुआओं का हिस्सा है, उनको वो पढ़ सकती है, नमाज भी नहीं पढ़ सकती। लेकिन चूंकि एक उज़र है, हर महीने में ये उज़र पेश आता है, तो इस्लाम ने क्या कहा, नमाज माफ है। इन दिनों में जो नमाज नहीं पढ़ी रह गई, वो माफ है नमाज उनके लिए, उसकी कज़ा नहीं है, ठीक है, हर महीने में उज़र है। लेकिन रमज़ानुल मुबारक का महीना साल में आता है एक मरतबा, और वो भी ज्यादा से ज्यादा 10 दिन होता है, मखसूस 10 दिन होता है। तो 10 दिनों में अगर 10 दिन हो गए, जैसे आमतौर पर उनकी आदत के मुताबिक होते हैं, तो अब इन दिनों में चूंकि साल में एक मरतबा 7, 8, 9, 10 रोजे रह गए, तो उसकी कजा करेगी, उसकी कजा है। इसी तरीके से औरत बच्चा पैदा होने के बाद जो मखसूस दिन होते हैं, उसमें भी तिलावत वगैरह नहीं कर सकती, पाबंदियां होती है कुछ उसका, बाकी एक तिलावत वगैरह नमाज भी नहीं है, सब माफ है। और उसका क्या नाम है, इस्तिहाजा, इस्तिहाजा का मतलब ये, इसके अलावा आम आदत के अलावा जो औरत को कभी कभी जैसे मिसाल के तौर पर वैसे खून शुरू हो जाता है, माहवारी शुरू हो जाती है उस किस्म की, तो वो ये है कि वो एक वो उजर नहीं है, उसमें अगर कोई इस किस्म का है तो वो माजूर के हुक्म में आती है, उसमें वो नमाज पढ़ेगी ना, कुरान भी पढ़ेगी, हाथ भी लगा सकती है, उसको इस्तिहाजा कहते हैं। वला तजअलुल्लाहा उर्ज़तन लिअयमानिकुम अन तबर्रू वतत्तकू वतुस्लिहू बैनन्नास, और तुम न बनाओ अल्लाह ताला को उर्ज़तन निशाना, लिअयमानिकुम अपनी कस्मों के लिए,
قسم کھانے کے لیے. ان تبرو اصل میں ہے اللہ تبرو, یہ کہ تم نیکی نہیں کرو گے. وتتقو تقوی اختیار نہیں کرو گے. وتصلحوا بین الناس لوگوں کے درمیان صلح نہیں کرو گے. واللہ سمیع علیم اور اللہ تعالی سننے والا جاننے والا ہے. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, اللہ تعالیٰ تمہارا مؤاخذہ نہیں کرتا, تمہاری پکڑ نہیں کرتے اللہ تعالیٰ. باللغو فی ایمانکم, بےہودہ قسم کی قسموں کے متعلق جو تم باللغو لغو کے بارے میں, فی ایمانکم تمہاری قسموں میں, لغو تفصیل آ رہی. ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم, لیکن اللہ تعالیٰ تمہارا مؤاخذہ کریں گے اس چیز پر جو کمایا ہے تمہارے دلوں نے. واللہ غفور حلیم, اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا بردبار ہے. یہ مسئلہ ہے قسم کا. سب سے پہلی بات تو یہ سمجھے کہ قسم کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے یمین. یمین یمین کہتے ہیں اس کو عربی میں. یمین قسم, یمین کی تین قسمیں ہیں. لکھ دوں یہ ویسے نوٹ کر لو, ہوتا ہے نا کیونکہ یمین تین قسمیں ہو گئی. لغو غموس منعقدہ. یمینی لغو, لغو قسم, بےہودہ قسم جس کو اردو میں ہم کہتے ہیں بےہودہ قسم کی قسمیں کھاتا ہے. اس کی دو شکلیں, ایک تو یہ ہے کہ انسان بغیر قصد اور بغیر ارادے کے قسم کا ہے. قصد اور ارادے سے زبان سے نکلتا جا رہا ہے. بعض لوگوں کی عادت پڑ جاتی ہے نا, خدا کی قسم, اللہ کی قسم, قرآن کی قسم, قسمیں کھاتے رہتے. تو بغیر قصد اور بغیر ارادے کے قسم کھانا نہیں چاہتا تھا, ویسے بس عادت بن گئی قسم قسم قسم. یہ بھی لغو میں آتے ہیں, بےہودہ قسم میں. دوسری قسم اس کی یہ ہے کہ مثال کے طور پر قسم کھائی, جیسے مثال کے طور پر اس کو تو کسی ماضی کا ایک کام ہے, زمانہ ہی ماضی میں. اب اس کو پتہ نہیں ہوا ہے نہیں ہوا ہے کیا ہے, پتہ ہی نہیں اس کو. خدا کی قسم نہیں ہوا, خدا کی قسم ہوا ہے, اپنی طرف سے بولتا رہے, اور حقیقت میں اس کو پتہ نہیں ہے, اس کو بھی یمین لغو کہتے ہیں. سمجھ رہے ہو آپ کو؟ گزشتہ زمانے کے متعلق ایک کام کے متعلق پتہ ہے نہیں, اس کے مطلب کام ہوا نہیں ہوا اس پر قسم کھاتا ہے. سمجھ گئے نا؟ یہ دونوں لغو میں آتے ہیں. اس پر کفارہ نہیں ہے, کفارہ نہیں ہے اس پہ, نہیں کفارہ نہیں. البتہ بری عادت ہے, اس بری عادت کو چھوڑے, اس عادت کو چھوڑنا چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ عادت تو بری ہے نا, اس کو مستقل عادت بنا لینا, اس لیے کفارہ نہیں ہے. یہ ہے یمین غموس. غمسا یغمسو کے معنی غوطہ لگانا. ایک آدمی کو مثال کے طور پر زمانہ ماضی میں معلوم ہے کہ ایک کام ہوا ہے, اور وہ کہتے خدا کی قسم نہیں ہوا, حالانکہ معلوم ہے ہو چکا ہے کام, کہتے خدا کی قسم نہیں ہوا. ہاں ہاں جھوٹ, جھوٹی قسم کہتے ہیں اس کو, اردو میں کہتے ہیں جھوٹی قسم. یا مثال کے طور پر کام نہیں ہوا, کہتے ہوا ہے اور معلوم ہے, تو اس کو کہتے ہیں یمین غمو, گویا کہ اس نے گناہ میں غوطہ لگایا. جھوٹ ہے نا,
और उस पर अल्लाह का नाम भी इस्तेमाल किया इसने कसम के तौर पर, इस पर भी कफारा नहीं है, लेकिन तौबा और इस्तिगफार गुनाह कबीरा का इर्तिकाब किया है गुनाह का, उस पर तौबा और इस्तिगफार करे, तौबा करे और इस्तिगफार करे, समझ रहे हैं। तीसरी किस्म, असल जो हमारे माशरे में चीज इस्तेमाल होती है ना, वो ये है मुनअकिदा, कुरान ने इस्तेमाल किया यमीनी मुनअकिदा। यमीनी मुनअकिदा का मतलब ये है कि आइंदा के किसी काम पर मैं कसम खाऊं कि खुदा की कसम मैं ये काम नहीं करूंगा या मैं ये काम करूंगा। आइंदा किसी काम के करने न करने पर कसम खाना, इसको मुनअकिदा कहते हैं। अगर कसम खाई कि मैं ये काम नहीं करूंगा और जायज कसम है, अगर नाजायज कसम खाई है तो फौरन तोड़े, कफारा दे, इस्तगफार करे। जैसे मिसाल के तौर पर खुदा की कसम किसी से मैं बात नहीं करूंगा आपसे, तो ये तो मुसलमान से कत ताल्लुक तो मना है ना। अगर कसम ऐसी खाई है या मिसाल के तौर पर मैं कोई हलाल चीज नहीं इस्तेमाल करूंगा, कोई भी इस किस्म की नाजायज कसम खाई आइंदा के किसी उस पर के अंदर मैं ये काम नहीं करूंगा या मैं ये काम करूंगा, नाजायज कसम है तो फौरन कसम तोड़े और कफारा दे, यानी वो काम कर ले। घर वालों से कहा खुदा की कसम मैं आपसे बात नहीं करूंगा, मिसाल के तौर पर अब फौरन कसम तोड़े और क्या करें, कफारा दे दे, कफारे का जिक्र आगे आ रहा है। लेकिन अगर जायज कसम है, जायज कसम है कोई कि मैं ये काम नहीं करूंगा अंदा के लिए, इससे बचूंगा, अब उससे बचे जितना बच सकते बचे, और बिलफर्ज अगर हो गया वो काम तो उस पर कफारा अदा कर ले, फिर कफारा अदा कर ले। कफारा क्या है वो मैं समझाता हूं। एक बात तो ये हो गई, एक मसला साथ साथ और समझ लें कि गैरुल्लाह की कसम खाना ये शिर्क है। मन हलफा बगैरिल्लाह फकद अशरका, जिसने अल्लाह के अलावा किसी और चीज की कसम खाई तो वो क्या है, उसने शिर्क किया। तो इस मसले को मोहम्मद की कसम या मिसाल के तौर पर किसी और चीज की कसम खाई तो ये शिर्क में आ जाता है, मना किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्ती से। काबा की कसम, इससे भी मना किया। रब्बे काबा की कसम, रब्ब मोहम्मद की कसम, समझ रहे हैं, हाँ मना किया। हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाते हैं ना, मन हलफा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन हलफा लिगैरिल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी और की कसम खाई तो उसने शिर्क किया। काबा की कसम, इससे भी मना किया। रब्ब काबा की कसम, ये फुस्त साहबा करम क्या कहते थे, फुस्त व रब्बिल काबा, जब शहीद होते थे मैदान में तो आवाज क्या लगाते थे, फुस्तु व रब्बिल काबा, खुदा की कसम में तो कामयाब हो गया, रब्बिल काबा की कसम में तो कामयाब हो गया, रब्बिल काबा की कसम खाते थे। कुरान की कसम अगर खाए तो कसम हो जाती है, इसलिए कि कुरान अल्लाह का कलाम है। कुरान क्या है, अल्लाह का कलाम है, तो कुरान की कसम, जैसे कुरान की कसम अगर कहा तो वो कसम है। कुरान करीम में अल्लाह ने बहुत सारी चीजों की कसम खाई है, ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद वत्तीन वज़्ज़ैतून वल्असर, ये कसमें खाते हैं ना, तो ये उस चीज की अजमत की तरफ इशारा होता है, अल्लाह के लिए जायज है, उस चीज की अजमत की तरफ इशारा होता है, उसको अपने मकाम पर जिक्र करेंगे इंशाल्लाह। ये जो आपने कहा जायज कसम जो खाई है उसे, जो जिस चीज के बारे में कही उसे बचना चाहिए, और अगर ना बच सके तो कफारा, अगर मिसाल के तौर पर कर दिया जैसे कसम खाई थी मैं काम नहीं करूंगा और किया तो अब कफारा दे दे, बस कफारा कल पड़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الفعل والقول والعمل
ہمارے دو بزرگوں کا انتقال ہوا ہے خاندان میں، ان کے لیے دعا فرما، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دے، ان کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند فرما دے، ان کے گناہوں سے عفو درگزر کا معاملہ فرما دے، جتنے بھی اموات مسلمین ہیں جہاں کہیں اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرما دے، سب کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند فرما دے. ہاں ربی کا رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.